सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ पॉपुलर साउंड इफेक्ट देने जा रहा हूँ जो ज्यादातर बड़े बड़े क्रिएटर अपने वीडियो में यूज करते हैं। इन सभी की डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो जरा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।